कुछ दिनों बाद सुबह का सूरज पेड़ों की डालियों से झांक रहा था। तभी घोंसले से हल्की हल्की टिक टिक जैसी आवाजें आने लगी। गिन्नी ने पंख हटाकर देखा, अंडों पर दरारें पड़ चुकी थी। गिन्नी रोमांचित हो जाती है। गुन्नू, देखो देखो, ये दरारें, बच्चे आ रहे हैं। गुन्नू आंखें फैलाता है और भावुक हो जाता है। हे ईश्वर, ये तो चमत्कार है। धीरे धीरे एक एक करके अंडे टूटे और उनमें से छोटे छोटे नरम पंखों वाले नन्ही चूजे बाहर निकले। नई सुबह आई है, खुशियां संग लाई है, ओहो ओहो। समय धीरे धीरे बीत रहा था। गिन्नी अपने घोंसले में बैठकर अंडों को सहेजती, उन पर अपने पंखों की गर्माहट देती। गुन्नू हर दिन उसके लिए दाने, पानी और ताजे पत्ते लाता। उनके दोस्त मीठी मैना, चंपी चिड़िया, गट्टू तोता और चीकू बंदर रोज आकर हालचाल पूछते और मदद करते। जंगल की हवा में अब उत्सुकता थी। सबको इंतजार था उस पल का जब गिन्नी के अंडों से नन्हे बच्चे बाहर आएंगे। गिन्नी, लगता है अब ज्यादा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। तुम्हारे घोंसले से तो अब जीवन की धड़कनें सुनाई देने लगी हैं। गिन्नी मुस्कुराती है। हाँ मैना बहन, मैं भी महसूस कर रही हूँ जैसे मेरे पंखों के नीचे कोई हल्की हलचल हो रही है। गुन्नू भी खुशी से दमकने लगता है। बस वो दिन आ ही गया जिस सपने के लिए हम तूफानों से लड़े, अजनबी जंगल तक आए। वो सपना अब पूरा होने वाला है। कुछ दिनों बाद सुबह का सूरज पेड़ों की डालियों से झांक रहा था। तभी घोंसले से हल्की हल्की टिक टिक जैसी आवाजें आने लगी। गिन्नी ने पंख हटाकर देखा, अंडों पर दरारें पड़ चुकी थी। गिन्नी रोमांचित हो जाती है। गुन्नू, देखो देखो, ये दरारें, बच्चे आ रहे हैं। गुन्नू आंखें फैलाता है और भावुक हो जाता है। हे ईश्वर, ये तो चमत्कार है। धीरे धीरे एक एक करके अंडे टूटे और उनमें से छोटे छोटे नरम पंखों वाले नन्ही चूजे बाहर निकले। उनकी आंखें बंद थी, आवाज हल्की थी, मगर उनकी किलकारियां पूरे जंगल में जैसे संगीत की तरह गूंज रही थी। मीठी मैना बहुत खुश है। वाह, जंगल में नए जीवन का स्वागत है। चंपी चिड़िया भी अपने पंख फड़फड़ाती है। आज तो एक घोंसला सचमुच मंदिर जैसा लग रहा है। गट्टू तोता मस्ती करता है। अब तो पार्टी बनती है। चीकू बंदर भी हंसते हुए डालों से झूलने लगता है। हाँ, मैं बच्चों का पहला झूला बनाऊंगा। गिन्नी ने अपने बच्चों को पंखों में समेट लिया। उसकी आंखों से खुशी के आंसू बह निकले। गुन्नू पास ही खड़ा था। उसका चेहरा गर्व और प्यार से दमक रहा था। गिन्नी धीरे से भावुक हो जाती है। गुन्नू देखो, ये हमारे सपनों का संसार है। अब हमारी दुनिया पूरी हो गई। गुन्नू प्यार से गिन्नी की ओर देखता है। हाँ गिन्नी, तूफान चाहे कितने भी क्यों ना आए, जब तक हम साथ हैं हमारी उड़ान कभी नहीं रुक सकती। उस दिन पूरा जंगल जैसे गिन्नी और गुन्नू के बच्चों का स्वागत कर रहा था। पेड़ों पर फूल खिले, हवाओं में ताजगी भर आई और हर जीव ने उन नन्ही किलकारियों को अपना आशीर्वाद दिया। ये सिर्फ गिन्नी और गुन्नू की जीत नहीं थी, ये दोस्ती, प्रेम और विश्वास की जीत थी। नन्ही किलकारियों के जन्म की खबर पूरे जंगल में आग की तरह फैल गई। हर पेड़ की डाल पर, हर पत्ते की सरसराहट में, हर पक्षी की आवाज में सिर्फ एक ही खुशी थी। गिन्नी और गुन्नू के घर आए नए मेहमान। सुबह की सुनहरी धूप जैसे खास तौर पर इस दिन के लिए ही चमक रही थी। मीठी मैना गुनगुनाने लगती। आज तो पूरा जंगल गाएगा। गिन्नी और गुन्नू के बच्चों के आने से ये जगह और भी पवित्र हो गई है। चंपी चिड़िया खुशी से फड़फड़ाती है। हाँ, और क्यों ना हो, ये बच्चे हमारी मेहनत, हमारी दोस्ती और हमारी जीत की निशानी है। गट्टू तोता भी शरारती हो जाता है। तो फिर बिना जश्न मनाए ये खुशी अधूरी है। चलो एक उत्सव करते हैं जिसमें हर पक्षी, हर जानवर शामिल होगा। चीकू बंदर डाल से कूदता है। हाँ, और मैं सबसे मजेदार खेल कराऊंगा। बच्चों को देखो, जैसे ही बड़े होंगे मेरे साथ झूलने लगेंगे। सभी दोस्तों ने मिलकर योजना बनाई। जंगल की सबसे बड़ी खुली जगह, वो चौड़ी जमीन जहाँ सूरज की रोशनी पेड़ों के बीच से छनकर आती थी, उसे सजाने का काम शुरू हुआ।
गट्टू तोता और मीठी मैना ने तरह तरह के फूल तोड़े और डालियों पर लटका दिए। चंपी चिड़िया ने मीठे मीठे गीत गाकर पूरे माहौल को जादुई बना दिया। चीकू बंदर ने रंग बिरंगे फलों को इकट्ठा करके सबके लिए दावत तैयार की। कुन्नू भावुक हो जाता है। गिन्नी, देख रही हो, ये सब हमारी खुशी में ऐसे जुटे हैं जैसे ये बच्चे सिर्फ हमारे नहीं पूरे जंगल के हो। गिन्नी की आंखों में आंसू है, पर वो मुस्कुराकर कहती है, हाँ गुन्नू, मुझे अब लगता है हमने अपना असली घर पा लिया है। दोपहर तक पूरा जंगल सज गया था। हर पेड़ पर खुशियों की गूंज थी। नन्हे चूजे अपने छोटे छोटे पंख फैलाकर चींची कर रहे थे, मानो वे भी उत्सव में शामिल होना चाहते हो। मीठी मैना गीत गाती है, नई सुबह आई है, खुशियां संग लाई है, नई सुबह आई है, खुशियां संग लाई है, ओहो ओहो। उसकी आवाज पर पूरा जंगल झूम उठा। चंपी चिड़िया ताल देते हुए कहती है, चलो सब मिलकर नाचे, ये दिन कभी न भूले। गट्टू तोता मस्ती में उड़ान भर रहा था और चीकू बंदर कलाबाजियां खाकर सबको हंसा रहा था। हर तरफ सिर्फ हंसी, संगीत और दोस्ती की मिठास थी। गुन्नू गिन्नी के पास आकर बच्चों को देखता है। गिन्नी, तूफान ने हमें अपने घर से भले ही दूर कर दिया, मगर यहाँ हमें और भी बड़ा परिवार मिल गया। गिन्नी धीरे से बच्चों को पंखों से ढकती है। हाँ गुन्नू, यही तो सच्ची उड़ान है, प्यार, दोस्ती और नए सपनों की उड़ान। इस तरह जंगल का उत्सव रात तक चला। चांदनी रात में सब थक चुके थे, मगर दिलों में संतोष था। गिन्नी और गुन्नू अपने नन्हे बच्चों के साथ बैठे थे और उनकी आंखों में वही सपना चमक रहा था जो हर माता पिता के दिल में होता है, अपने बच्चों के लिए एक सुरक्षित, प्यारी और खुशहाल दुनिया बनाने का। जंगल का उत्सव अब बीत चुका था। रात गहरी थी और आसमान में चांद अपनी ठंडी चांदनी फैला रहा था। हवा में अब शांति थी, केवल घोंसलों से आती हल्की चहचहाहट और पत्तों की सरसराहट सुनाई दे रही थी। गिन्नी और गुन्नू अपने घोंसले में बैठे थे। उनके नन्हे बच्चे उनकी पंखों की गर्माहट में सोए हुए थे। ये पल उनके लिए किसी सपने से कम नहीं था। गिन्नी धीरे से बच्चों को देखती है। गुन्नू, क्या तुम्हें याद है जब तूफान हमें यहाँ लाया था तब हम कितने डरे हुए थे? मुझे लगा था सब खत्म हो जाएगा। गुन्नू गिन्नी के पंख पर हाथ फेरता है। हाँ गिन्नी, मुझे सब याद है, लेकिन उसी तूफान ने हमें नया परिवार दिया, नए दोस्त दिए और अब ये छोटे छोटे फरिश्ते हमारे जीवन में आए हैं। गिन्नी की आंखों में आंसू थे, मगर वो आंसू दुख के नहीं, खुशी और गर्व के थे। गुन्नू, मैं वचन देती हूँ, चाहे कैसी भी मुश्किल आए, मैं अपने बच्चों को सिखाऊंगी कि सच्ची ताकत प्रेम और एकता में है। और मैं वचन देता हूँ कि इन बच्चों की हर उड़ान सुरक्षित रहेगी। कोई जग्गा कालिया इनकी मासूमियत छीन न पाए। जब तक मेरी सांस है, मैं इनका रक्षक बनकर रहूंगा। उनकी बातें सुनकर ऐसा लग रहा था मानो पूरा जंगल भी सहमति में सिर हिला रहा हो। पेड़ों से गिरती ओस की बूंदें ऐसे चमक रही थी जैसे प्रकृति खुद उनके वचनों को आशीर्वाद दे रही हो। मीठी मैना जो पास की डाल पर ही बैठी है। गिन्नी, गुन्नू, तुम्हारे बच्चों का भविष्य उज्जवल होगा, क्योंकि इनके माता पिता सच्चे दिल से जीना जानते हैं। चंपी चिड़िया भी खुश होकर कहती है, और हम सब इनके साथ रहेंगे। ये जंगल अब इन नन्हे पंखों की चहचहाहट से गूंजेगा। गट्टू तोता फिर मस्ती करता है। जंगल का मंत्री हूँ ना, मैं इन बच्चों की सुरक्षा की पूरी जिम्मेदारी उठाऊंगा। चीकू बंदर भी हंसने लगता है। हाँ, जब ये बच्चे बड़े होंगे तो इन्हें सबसे पहला झूला झुलाना मेरा काम होगा। गिन्नी और गुन्नू ने अपने बच्चों को पंखों से और कसकर ढक लिया। उस रात उन्होंने सिर्फ एक दूसरे से नहीं, बल्कि पूरे जंगल से वचन लिया कि वे अपने बच्चों को प्रेम, साहस और दोस्ती की सीख देकर बड़ा करेंगे और मिलकर इस जंगल को हर बुराई से बचाएंगे। गिन्नी धीरे से फुसफुसाती है, गुन्नू, ये हमारी नई उड़ान की शुरुआत है। गुन्नू भी मुस्कुराता है। हाँ गिन्नी, ये उड़ान अब कभी रुकने वाली नहीं
और इस तरह नन्ही किलकारियों और माता पिता के वचनों ने उस अजनबी जंगल को एक नए परिवार में बदल दिया। ये कहानी यहीं खत्म नहीं होती, क्योंकि हर नई सुबह, हर नई उड़ान एक नए सपने की शुरुआत होती है।